टोटो, तुम्हारे लिए नया फ्रेंड आ गया है। इससे दोस्ती हो गई अब आपकी। बोलो, दोनों साथ बैठे हो, कितना प्यारा लग रहे हैं दोनों। इसी तरह से रहना, ठीक है? लड़ाई नहीं करना, प्यार से रहना, दोनों साथ में खाना, मारना नहीं है, एक दूसरे को मारना नहीं है, बहुत अच्छे से रहना है, ठीक है? अब टुक टुक तो चला गया, अब यही टुक टुक है तुम्हारा। अब इससे लड़ना नहीं है बिल्कुल भी, भाई है तुम्हारा ये, ठीक है ना? खाना खाओगे दोनों? खाना दूँ? दोनों को खाना चाहिए। पापा नहीं आए अभी, पापा आते होंगे। टोटो।